जय हिंद साथियों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है एंशियंट हिस्ट्री की इस क्लास में। साथियों, हम लोग जो है एंशियंट हिस्ट्री को टॉपिक वाइज पढ़ रहे थे। तो हम लोगों ने जो है पाषाण काल, सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक सभ्यता, महाजनपद काल, जैन धर्म, बौद्ध धर्म, इसके बाद जो है पारसी और यहूदी धर्म, मौर्य साम्राज्य और मौर्योत्तर काल, इतने टॉपिक हम लोगों ने पढ़ लिए हैं। जिसने भी उनको नहीं देखा है तो उसकी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो वहाँ से जाकर के उनको देख लीजिए। आज जो है साथियों हम लोग पढ़ने वाले हैं गुप्त एवं गुप्तोत्तर काल। तो साथियों, इस क्लास को बिना स्किप किए हुए शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि हमने जो है इसमें रेलवे एग्जाम में जो है जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसमें से जो मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं उनको हम लोग देखने वाले हैं। तो आज का जो टॉपिक साथियों है, इसका नाम है गुप्त एवं गुप्तोत्तर साम्राज्य। तो आइए शुरू करते हैं। साथियों, क्लास शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लीजिए। और अगर आपने लाइक नहीं किया है तो चैनल को लाइक भी कर दीजिए। तो आइए साथियों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि प्रयाग प्रशस्ति, जिसे इलाहाबाद स्तंभ लेख के रूप में भी जाना जाता है, इसे जो है हमें जो है इसमें जो है किस उपलब्धियों के बारे में जानकारी प्रदान करता है। ये क्वेश्चन है। ऑप्शन दिए हैं दोस्तों, श्रीगुप्त, अशोक, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त। अगर साथियों आपको किसी भी प्रश्न का आंसर आता हो तो उसको जो है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो बताइए साथियों, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, समुद्रगुप्त इसका जो है सही आंसर हो जाएगा। ठीक है। इसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो इसमें पूछा गया है क्या है कि हर्षवर्धन निम्नलिखित में से किस वंश से संबंधित था। ऑप्शन है पुष्यभूति वंश, चालुक्य वंश, मौर्य वंश या गुप्त वंश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पुष्यभूति वंश से संबंधित था हर्षवर्धन। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रवि कीर्ति का एहोल शिलालेख पुलकेशिन द्वितीय की डैश पर विजय के बारे में विस्तार से वर्णन करता है। ऑप्शन है कीर्तिवर्मन प्रथम, खारवेल, समुद्रगुप्त या हर्ष। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। ऑप्शन है जुआनजोंग, हाहियान, इब्न बतूता या मार्को पोलो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो जुआनजांग है इसी को जो है हैन सांग कहते हैं। तो जो हैन सांग दोस्तों है ये हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस महान व्यक्ति का नाम बताएं जिसने भारत में बीजगणित के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान किया था। ऑप्शन है चरक, ब्रह्मगुप्त, वराहमिहिर या आर्यभट्ट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आर्यभट्ट जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा राजा जो है हर्षवर्धन के इनमें पूछा गया है कि कौन सा राजा जो है हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। ऑप्शन है आनंद भट्ट, बल्लाल, जयचंद या बाण भट्ट। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बाण भट्ट जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनी यात्री ह्वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था। ऑप्शन है कीर्तिवर्मन, पुलकेशिन द्वितीय, हर्षवर्धन या विक्रमादित्य। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। साथियों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसका कौन सा सही हो जाएगा, सी इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा हर्षवर्धन। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश एक चीनी बौद्ध भिक्षु था जिसने नालंदा में बौद्ध शास्त्रों का अध्ययन किया था और 627 से 683 ईस्वी तक जो है भारत की 17 वर्ष की लंबी यात्रा के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन है मेगस्थनीज, अल्बरूनी, ह्वेनसांग
या फाहियान। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका साथियों राइट आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा, ह्वेनसांग। ठीक है, इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। ऑप्शन है फाहियान, अलबरूनी, इत्सिंग या ह्वेनसांग। साथियों जो क्वेश्चन है बार बार रिपीट हुआ है, तो आप लोग जो क्वेश्चन है अच्छे से याद हो गया होगा कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कौन सा, ह्वेनसांग जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें से पूछा गया है कि इनमें से कौन सा, क्या पूछा गया है साथियों, इसमें पूछा गया है कि इनमें से कौन सा चीनी यात्री नालंदा आया और छात्र और शिक्षक दोनों के रूप में रहा। ऑप्शन है फाहियान, कुबलई खान, ह्वेनसांग या इत्सिंग। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका राइट हो जाएगा। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाणभट्ट किस राजा के दरबारी कवि थे। ऑप्शन है चंद्रगुप्त, हर्षवर्धन, अशोक या समुद्रगुप्त। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हर्षवर्धन जो है, बाणभट्ट जो है हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। ठीक है, इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्नों में से एक था। ऑप्शन है वराहमिहिर, मोगल्लाना, विशाखदत्त या ब्रह्मगुप्त। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वराहमिहिर जो है चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्नों में से एक हैं। ठीक है, इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसे भारत के नेपोलियन के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन है स्कंदगुप्त, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त या कुमारगुप्त। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, समुद्रगुप्त जो है, इनको जो है भारत के नेपोलियन के नाम से इनको जाना जाता है। ठीक है, इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारतीय इतिहास के क्वेश्चन है साथियों कि प्राचीन भारतीय इतिहास के सबसे महत्वपूर्ण शासकों में से एक चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री का नाम बताएं। तो इसमें जो है चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री का नाम पूछा गया है। तो ऑप्शन है लोपामुद्रा, रुद्रमा देवी, पार्वती गुप्ता या प्रभावती गुप्त। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्रभावती गुप्त जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो प्रभावती गुप्त है दोस्तों, ये जो है चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री का नाम है। ठीक है, इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्रमादित्य किस प्रसिद्ध गुप्त शासक का एक अन्य नाम है। ऑप्शन है कुमारगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय या रामगुप्त। बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चंद्रगुप्त द्वितीय का जो है नाम जो है विक्रमादित्य है। ठीक है, तो आप लोग जो है ये चीज भी याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रसिद्ध काव्य मेघदूत इनमें से किसकी कृति है। ऑप्शन है सत्यनार, प्रेमचंद्र, कालिदास या इलांगो। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसका जो है सी सही हो जाएगा, कालिदास जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशस्ति में किस राजवंश के शासकों ने अपनी उपलब्धियां लिखी हैं। बताइए जो प्रशस्ति अभिलेख है इसमें से जो है किस राजवंश के शासकों ने अपनी उपलब्धियां लिखी हैं। ऑप्शन है राजपूत वंश, गुप्त वंश, मुगल वंश या खिलजी वंश। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुप्त वंश ने जो है प्रशस्ति में जो है अपने शासकों ने जो है ये अपनी उपलब्धियां लिखी हैं। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी जो है इसका राइट हो जाएगा। ठीक है, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है,
इसमें से पूछा गया है कि गुप्त साम्राज्य के निम्नलिखित राजाओं में से कौन एक अच्छा वीणा वादक भी था। ऑप्शन है चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, समुद्रगुप्त, कुमारगुप्त या चंद्रगुप्त प्रथम। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, समुद्रगुप्त इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आप लोग जो है इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस युग को प्राचीन भारत का स्वर्ण युग कहा जाता है। ऑप्शन है मौर्य साम्राज्य तीसरी शताब्दी, चोल साम्राज्य तीसरी शताब्दी, गुप्त साम्राज्य चौथी शताब्दी या कुषाण साम्राज्य पहली शताब्दी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गुप्त साम्राज्य चौथी शताब्दी। इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों है, पूछा गया है कि किस काल को भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है। ऑप्शन है मगध काल, मुगल काल, मौर्य काल या गुप्त काल। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो गुप्त काल दोस्तों है, इसको जो है भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय को विश्व के महान प्राचीन विश्वविद्यालयों में से एक था तथा एक तथा साथियों यहाँ पूछा गया है कि नालंदा विश्वविद्यालय को विश्व के महान प्राचीन विश्वविद्यालयों में से एक तथा महत्वपूर्ण बौद्ध शैक्षणिक उत्कृष्टता केंद्र माना जाता है। इसकी स्थापना किस भारतीय शासक ने किया था। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो नालंदा विश्वविद्यालय है, इसकी जो स्थापना है किस भारतीय शासक ने किया था। ऑप्शन है हर्षवर्धन, चंद्रगुप्त मौर्य, कुमारगुप्त या अशोक। बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कुमारगुप्त प्रथम ने जो है नालंदा विश्वविद्यालय की जो है स्थापना किया था। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों है, इसमें से पूछा गया है कि चंद्रगुप्त प्रथम के बाद गुप्त साम्राज्य की बागडोर किसने संभाली थी। ऑप्शन है ब्रह्मगुप्त, समुद्रगुप्त, शूद्रक या श्रीगुप्त। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका करेक्ट हो जाएगा समुद्रगुप्त। इसका जो है साथियों राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद प्रतिहार पाल एवं राष्ट्रकूट पर आधिपत्य प्राप्त करने के वंश के राजाओं ने लिए दूसरे के साथ युद्ध किया था। तो अब बताइए इसमें से आंसर क्या हो जाएगा। इसका इनसे पूछा गया है कि राष्ट्रकूट वंश के राजाओं ने किस पर जो है आधिपत्य, राजाओं ने जो है यहाँ पर जो है डैश है, पूछा गया है कि राजाओं ने जो है किस पर आधिपत्य प्राप्त करने के लिए दूसरे के साथ युद्ध किया था, इसमें यह पूछा गया है। तो बताइए ऑप्शन है बादामी, कन्नौज, दिल्ली या गुजरात। वैसे तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कन्नौज इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौथी शताब्दी की शुरुआत में क्वेश्चन है कि चौथी शताब्दी की शुरुआत में गुप्तों ने जो है छोटा सा साम्राज्य स्थापित कर लिया था। तो बताइए इसका राइट आंसर साथियों क्या हो जाएगा। पूछा गया है कि चौथी शताब्दी की शुरुआत में गुप्तों ने, फिर डैश है यहाँ पर, में जो है एक यहाँ पर लिखा जाएगा कि में एक छोटा सा साम्राज्य, ये जो यहाँ पे लिखा है ना, यहाँ पर मिस्टेक हो गई है।
क्वेश्चन है 4वीं शताब्दी की शुरुआत में जो है गुप्तों ने, यहाँ पर डैश है, में एक छोटा सा साम्राज्य स्थापित कर लिया था। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। ऑप्शन है वातापी, अवध, मगध या मालवा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मगध इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा नगर गुप्त वंश की राजधानी था। ऑप्शन है पाटलिपुत्र, कौशल, काशी या उज्जैन। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कौन सा, पाटलिपुत्र जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक कौन थे। ऑप्शन है चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त, श्रीगुप्त या घटोत्कच। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, श्रीगुप्त जो है गुप्त साम्राज्य के वास्तविक संस्थापक थे। इसका सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त काल के दौरान चीन के किस यात्री ने भारत का भ्रमण किया था। ऑप्शन है ह्वेनसांग, ऑप्शन है यहाँ पर ह्वेनसांग, हाहियान, आईचिंग या लीक्यू। बताइए सकते हैं उसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, फाहियान जो है साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, कि जो है फाहियान दोस्तों गुप्त काल के दौरान चीन के जो है ये यात्री था फाहियान, इसने जो है भारत का भ्रमण किया था। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूछा गया है साथियों कि हर्ष की मृत्यु के बाद 7वीं शताब्दी के आसपास प्रभुत्व में आए और उनके काल को भारत के अंधे युग के रूप में माना जाता था। बताइए, यानी माना ही जाना जाता था यहाँ पर हो जाएगा। तो बताइए, पूछा गया है साथियों इसमें कि जो है हर्ष की मृत्यु के बाद 7वीं शताब्दी के आसपास जो है यहाँ पर डैश है, प्रभुत्व में आए और उनके काल को भारत के अंधे युग के नाम से जाना जाता था। बताइए इसका आंसर क्या हो जाएगा। ऑप्शन साथियों है राजपूत, अंग्रेज, तुर्क या मुगल। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, राजपूत जो है साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा। राजपूत इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, हर्षवर्धन के राजसभा कवि कौन थे। ऑप्शन है जयदेव, बाणभट्ट, चंद्रबरदाई या बिल्हड़। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसका करेक्ट हो जाएगा बाणभट्ट जो है हर्षवर्धन के राजभाषा राजसभा कवि थे। ठीक है, तो आप लोग यहाँ से याद रखेंगे बाणभट्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कौन सा, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों है, चंद्रगुप्त द्वितीय ने गुप्त साम्राज्य का डैश ईस्वी में गुजरात तक विस्तार कर लिया था। बताइए, ऑप्शन है 930, 903, 309 या 390। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 390 इसका करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है, और साथियों आज का लास्ट क्वेश्चन है कि चीनी यात्री इत्सिंग डैश में 3 वर्ष ठहर कर संस्कृत लिखा था। बताइए कहाँ पर। तो ऑप्शन है ताम्रलिप्ति, नालंदा, पाटलिपुत्र या बोधगया। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ताम्रलिप्त में जो है इसने जो है 3 वर्ष ठहर करके संस्कृत सीखा था। ठीक है, तो साथियों आशा करते हैं कि आप लोग को ये सेशन अच्छा लगा होगा। तो आप लोग जो है इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, और मिलते हैं अब नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।